वो पीछे भूल जाते हैं कौन है कौन ना है। जब यहाँ तक काम खत्म करो गाओ, मैंने कह दी मैं सचिन से, मैंने कहा पैसा चाहिए मेरे को भाई। अरे ठीक है, मैं सचिन के पास पहुंचा और सचिन के पापा आए, वो बहन जो उनकी चीज सुनाने लग गए नहीं देर में मेरे को, हम तेरे पैसा लेके भाग रहे, मैं वो फला मैंने ये बताऊंगा कि मैंने तुमसे पहले कही हो पैसा की तो बताओ, काम खत्म करे बाद लूंगो ना लूंगो।